सत श्रीकाल जी, तुसी देख रहे हो ए जी अमृतसर पंजाब न्यूज़ चैनल। मैं तुहाडा अपना अमरजीत सिंह गलबात करदे आं गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी दी। गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी विच 15 तो 17 तरीक तीकर फ्लावर शो होया। उस दौरान गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी दे प्रोफेसर ने अपनी अपनी गलबात रखी ते गलबात करदे आं गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी दे प्रोफेसर दे नाल। हेलो मैम, सत श्रीकाल जी सारे। मैम, जैसे कि गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी में जो आज फ्लावर शो और प्लानिंग शो हो रहा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हो? ये फ्लावर शो तकरीबन हर साल में दो टाइम पे होता है, एक नवंबर में और एक मार्च में। जी सर। नवंबर दिसंबर दिसंबर में जो होता है उसमें मोस्टली हम क्राइसेंथेमम पे ज़्यादा जोर होता है। मार्च में वी हैव ऑल काइंड सैलिड, हमारे पास हर तरह के फूल भी होते हैं। एंड इस मौके पे स्टूडेंट्स और फैकल्टी को एक बहुत अच्छा माहौल मिलता है कैंपस में, और हमारा कैंपस बहुत बहुत ग्रीन एंड क्लीन कैंपस है और स्वच्छ कैंपसेस में इसका पहले नंबर पे हमारा कैंपस है। और जो भी विजिटर्स आते हैं वो बहुत अप्रिशिएट करते हैं कैंपस को, और जो फ्लावर्स हैं और उनकी अलग अलग तरह के रंग होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं। एंड ये एक धरती का मुस्कुराने का तरीका है, फूलों की वजह से जैसे धरती मुस्कुराती है। एंड ये जो प्लांट्स हैं, ये पौधे हैं, जो फूल हैं, ये हमारे जीवन में खुशहाली लाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫਲਾਰ ਸ਼ੋਅ ਹੈਗਾ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਡਿਸੰਬਰ ਹੈ, ਡੈਡੀਕੇਟ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ। ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੜਾ ਮਤਲਬ ਪੂਰੀ ਕਵਿਤਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਗੁਰਦੋਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਵਰਾਇਟੀਜ਼ ਨੇ, ਕੈਪਸੂਲਮ ਨੇ, ਵੱਡੇ ਫਲਾਰਸ ਨੇ, ਛੋਟੇ ਨੇ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਕ੍ਰਾਈਸੈਂਥੀਮਮਸ ਨੇ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਗਾਏ, ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਡਿਸਪਲੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਰੌਣਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਟੈਂਸ ਭਰੇ ਮਾਹੌਲ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਜਿਹਾ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਨੈਚੁਰਲ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ। ਜੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵੀ ਇਨਕਰੇਜ, ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਨਕਰੇਜ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲ ਆਕਰਸ਼ਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਫਲੋਰੀਕਲਚਰ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬੜਾਵਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਸਾਡੇ ਆਨਰੇਬਲ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਂਪਸ ਨੂੰ ਹਰਿਆ ਭਰਿਆ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਕਲਰਫੁੱਲ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੀ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੀਨ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਅਨੇਕਾਂ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਔਰ ਇਸਦੇ ਸਿੱਟਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਕਲੀਨ ਗ੍ਰੀਨ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਗ੍ਰੈਂਟਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਅਤੇ MHRD ਨੇ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਕਦਮ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਪਿਆਰ ਔਰ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਲ ਬੂਟੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਾਵ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵਧਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਨਸਪਤੀ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਫੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਪੌਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਲੋੜ ਹੈ ਕੁਦਰਤੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਫੁੱਲ ਬੂਟੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਜੀਵਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਵੱਲ ਇੱਕ ਕਦਮ ਹੈ। ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ, ਟੀਚਿੰਗ, ਨੋਨ ਟੀਚਿੰਗ ਔਰ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਰਾਹਨੀਏ ਕਦਮ ਹੈ ਜੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਵਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫਲਾਵਰ ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੈਮ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ। ਪੌਦੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅਨਿੱਖੜਵਾਂ ਅੰਗ ਹਨ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਫਲਾਵਰ ਸ਼ੋਅ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਫ ਬੋਟੈਨੀਕਲ ਐਂਡ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਸਾਇੰਸਿਸ ਅਤੇ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਉਪਰਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਫਲਾਵਰ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜਿਸ ਆਪਣੇ ਫਲਾਵਰ ਸ਼ੋਅ ਲਈ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਟਾਲਸ ਲਗਾਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਨਰਸਰੀਜ਼ ਵਾਲੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਲਾਂਟਸ ਪੌਦੇ ਵੇਚਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਮਤਲਬ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਆ।
और ये साढ़े वाइस चांसलर साहब उन्हों का बहुत ही मतलब योगदान है, क्योंकि उन्होंने एंथोजियाजम उन्होंने साढ़े करके अस सारे जी फैकल्टी आ यूनिवर्सिटी की वो हम हुमा के ये असं हिस्सा लेंदे हैं। और सरदार बिलगा सिंह जो साढ़े इतों के लैंडस्केप कंसल्टेंट ने वो उन्होंने बहुत ही मतलब मेहनत से योगदान है, क्योंकि सारी मतलब इस पूरे फंक्शन ऑर्गेनाइज करने विच उन्हां दा अहम योगदान आ। इस तो अलावा साडे डिपार्टमेंट ऑफ बोटैनिकल एंड एनवायरमेंटल साइंस की फैकल्टी जिहड़ी आ ओह अपने इंडिविजुअल लैवल ते सारे मतलब इहदे विच अपना कंट्रीब्यूट करदे ने। और वैसे तो पहला असीं इत्थे एक सैमीनार भी ऑर्गेनाइज करते सीगे इस फ्लावर शो दे विच, पर करोना करके हुण सैमीनार अजे नहीं किया जा रहा, तो एग्जीबिशन लाई जा रही है जिहदे विच काफ़ी सारे कॉलेजेस ने प्राइजेस लए ने। तुसीं देख ही सकते हैं कि इत्थे डिफरेंट वरायटीज़ दियां गुलदौदियां ने, फिर कैक्टस ने और होर भी जी डिफरेंट टाइप के जोड़े आ फ्लावरस है। और एक अवेयरनैस भी क्रिएट करते हैं साढ़े आले दुआले कि सानू अपने पौद्या की अपने फुलां की सब की संभाल करनी चाहिए आ, क्योंकि इस तो बिना जी जिंदगी आ पॉसीबल नहीं है। हाई मैम, सताल जी। मैम जैसे कि अज गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के वेहड़े एडे सोहने सोहने फ्लावर जोड़े कि उन्होंने रख्या हुआ वा, तो बहुत ही वधिया लग रहा वा, इस बारे तुसीं की कहना चाहते हो? पहला तो यूनिवर्सिटी वालों असं सारे धन्यवाद करना चाहते हैं मेजर परमजीत सिंह पनी जी USA तो है जिन्होंने स्पोंसर किया फ्लावर शो। तो मैं लगता है कि यह बड़ा ही एक वधिया उपराला उपराला इन द सेंस कि नेचर नूं इन्नी क्लोजली देखने का मौका शहरां च सानूं नहीं मिलता जी। ठीक है, इत्थे बहुत सारे फ्लावर्स होने शायद मैं कभी देखे भी नहीं अज तक। हाँ जी, तो बस यह एक बड़ा वधिया जरिया वा जिहदे थ्रू असी भी देख रहे हैं इन फ्लावरस नू, नेचर नू देख रहे हैं। ईवन सिर्फ साडे वास्ते नहीं बच्चों वास्ते एक बड़ा वधिया लाइक ओपरचुनिटी है, उन्होंने देखने का मौका मिल रहा है। तो जिहड़ियां एंट्रीज हैगियां वो सिर्फ यूनिवर्सिटी वास्ते नहीं है, अदर कॉलेजेस ईवन होर जिहड़े लोगों ने एंट्रीज भी भेजिया वा जिहड़े घर च अपने मतलब लाइक शौक रखते हैं बागबानी का जी, तो सारे वास्ते एक बड़ा मतलब उत्साह हैगा वा कि सानू नेचर नू होर बढ़ावा देना चाहिए वा, क्योंकि जो अजकल की लाइफ है सानू यह मौका ही नहीं मिलता ये सब चीज़ा देखने का। सो इस करके साढ़े सारे वालों मेजर परमजीत सिंह पम्मी जी ने बड़ा शुक्रिया प्लस यूनिवर्सिटी का बहुत बड़ा उपराला है। मैम मैं एक सवाल कराँगा, जिस तरह की आप शहर पिंड झूलियाँ वाले मेले तो बहुत देखे आ, तो अं झूले भी बहुत ले हुए हैं, पर जो कि फ्लावर का मेला लगा हुआ वा तुम किस तरह का लग रहा है? ऑनेस्टली सेइंग शहर च रह के असं तो वह वाले मेले भी नहीं देखे कभी जी, साढ़े वास्ते यही मेले आ, यही मेले असं देखे आ। रादर वधिया लगेगा जे असी इहोजी एडिशन इत्थे भी कर दिए, जिस तरह बहुत सारे लोगों ने होर बड़िया अच्छी टिप्स दित्तियां कि म्यूजिक होना चाहिए वा या इस तरह थोड़े बहुत सिंगिंग दा नाल नाल होना चाहिए वा जी, मतलब लाइक जस्ट टू मेक इट मोर एंटरटेनिंग। सो इहोजियां बहुत सारिया होर सुझाव जिहड़े गए आ असी उन्हां दा स्वागत करते हैं, असी अगले जिन्हें भी शोज होणगे उन्हां दे विच उन्हां दी एडिशन करांगे जी। थैंक यू। हाँ जी सर, आप कुछ बोलना चाहेंगे सर? मेरे को बड़ा अच्छा लगता है यूनिवर्सिटी वाले जो काम कर रहे हैं, दैट इज़ वेरी अप्रिशिएबल, इनकी एफर्ट्स कमाल की है। सारा शहर पत्थर हो गया है, पत्थर ही पत्थर करते जा रहे हैं सो कॉल्ड डेवलपमेंट के नाम पर। सो ये फूल्स को देख के लगता है कि हाँ बहुत अच्छी बात है, आई रियली अप्रिशिएट ऑल द, मैं एनवायरमेंट कमेटी और मिशन आगाज की तरफ से पार्टिसिपेट कर रहा हूँ और पूरे शहरवासियों को आना चाहिए। ये जस्ट लाइक अ उत्सव है, दिवाली ये कहते हैं सब मनाते हैं, ये जो रियल एनवायरमेंटल पूरा उत्सव हमारे लिए, इसमें बटरफ्लाइज को फ़ायदा होगा, बीज को फ़ायदा होता है। और वैसे भी कहा गया है कि बड़ा इंटरेस्टिंग है कि माना इस दमी को ना गुलजार कर सके, फिर भी कम करके खार गुजरे जहाँ से हम ऐसा। और भाई वीर सिंह ने कहा है कि डाली नालों तोड़ना सानू असा हट मैक दी लाई, सो एवरी वन शुड प्लांट फ्लावर्स, बहुत ज़रूरी है। थैंक यू। हाँ जी सर। हाँ जी, सत श्रीकाल जी। सत श्रीकाल सर जी। सर असी गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के 3 दिन का फंक्शन किया, 15 to 17 का, अज वाइस चांसलर साहब ने उद्घाटन किया, कल जी प्रदर्शनी है ये 3 हिस्से हैं, एक सारे फ्लावरस है जी, 10 तरह के फ्लावरस है, इस नाम वंडे गए हैं 1st, 2nd, 3rd, अंदर रंगोली हैगी, बाहरले पासे एग्जीबिशन लगे है, स्टॉल्स लगे, तुसीं देख सकते हो सारे। सो जिन्होंने कुछ खरीदना है बाहर जा सकते, रंगोली देख सकते, बहुत सोहनी रंगोली बनी अंदर गुरु ग्रंथ साहब भवन के अंदर पिछले पासे, तो इतने फ्लावरस है 1st, 2nd, 3rd प्राइजेस निकल चुके हैं, तो कल जो है 3 बजे उन्हों का
ਜਿਹੜਾ ਇਨਾਮ ਹੋਏਗਾ, ਸਮਾਰੋਹ ਹੋਏਗਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ, ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਬੋਟੈਨੀਕਲ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਸਾਇੰਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ, ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਹੈ ਬਿਲਕਾ ਜੀ ਅਤੇ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਬੱਚੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਮੁਸਕਰਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਬੰਦੇ ਆਏ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਵਧੇਗੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ।